गए पटाखे। क्या ओए हाय व्हीली। होए होए होए, क्या आवाज है, क्या आवाज है। ओ हो। ओए होए ओए होए। ओए। अच्छा, जब भी ग्रुप पे चलते हैं तो थोड़े से रूल फॉलो करके रखने पड़ते हैं, जैसे कि हैंड सिग्नल्स वगैरह। आदत नहीं है, धीरे धीरे आदत आ जाएगी। स्लोली स्लोली आई विल गेट हैबिचुअल ऑफ इट। यस, बट राइट नाउ आई एम नॉट, बट सून आई विल बी हैबिचुअल ऑफ इट। कोई दिक्कत नहीं है, अभी रुके हुए हैं हम लोग, थोड़ा देखते हैं क्या है। ये क्या ही गाड़ी है भाई, क्या ही भाई। 900 सीसी की बात ही अलग है। 900 900 इज समथिंग क्रेजी ब्रो। लीन देखना, लीन देखना। ये ओए होए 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 होए। यार अभी गर्म हुए नहीं उस तरीके से, जिस तरीके से होने चाहिए, वरना ये बात रिएक्शन। देखते ही हैं, देखते देखते। अब आएगी प्रॉपर तगड़ी रोड एकदम। बराबरी से खींच सकते हैं। चलो। हाँ हाँ हाँ, चलो लेट्स गो यो। इसी का तो मजा है। ये बात, यही करने तो आए थे यहाँ पर। ओहो। क्या बात है भाई, इन्हीं का तो। नहीं कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है। करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ब्रो, थोड़ी सी जगह बनानी पड़ती है ना। तेरे बिना ना गुजारा है। वाले भैया बहुत तगड़े चल रहे हैं। अभी भी धूप निकल आई है, उसके बाद भी ठंड लग रही है भाई। तेरे बिना ना तेरे बिना ना गुजारा है। बात देख रहे हैं, ये क्या आ गया अजूबा।
तेरे बिना ये बात। ओए होए, ये गया, दो गया, तो लीडिंग करने का नहीं मिल रहा है ना भाई। ओए होए होए, मुझे भी खींचना पड़ेगा ना, जब सब खींच रहे हैं तो ब्रो। स्वाद ही स्वाद है ब्रो, स्वादम ही स्वादम। ओए होए, चलो। ये ये क्या आवाज कर रही है। ओए है पटाखे, क्या बात है भैया। अंदर रेव करना, अंदर हम जा रहे हैं आगे। आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ। क्या बात है, क्या बात है। ओए ओए, बेसो बेसो। समथिंग क्रेजी। ओ भाई साहब, ओए होए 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 होए। ओए हाय व्हीली। आगे खाली रोड मिले। धागा मुंह पे लग रहा है। One gear down and मजा आ गया भाई। एट द एंड स्वाद आ गया भाई। बस इतना ही, थोड़ा बहुत 2-4 किलोमीटर का और बचा है, लेकिन फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं घर के पास। घर आ गया है हम लोगों का G900। ओए हाय, क्या साउंड है भाई। घर टाइम से घर पहुंच गए हम लोग। 11:40 ही हुआ। अच्छा हम लोग पहुंच जा रहे हैं, ये लोगों को 1 घंटा लगेगा अभी। चलो